वाव क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। नाक की एलर्जी, छींकें बहुत ज्यादा आती है, उसका आज ऐसा उपाय लेके आई हूँ जिसे आप बिल्कुल करके आपकी छींकों को बिल्कुल सही कर लेंगे। लेकिन अगर आपको जानकारी पसंद आती है तो सबके साथ शेयर करें। वीडियो अच्छा लगने पर लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अगर नए दर्शक पहली बार चैनल से जुड़े तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जैसे छींकें उनकी कंटिन्यू बनी रहती है। जैसे सुबह उठते हैं तो उनको छींकें आती है, दोपहर में भी उनको छींकें आती रहेगी, शाम को भी उनको छींकें आएगी। ये उनको एलर्जी रहती है। कफ की प्रवृत्ति ज्यादा बढ़ने के कारण इस प्रकार की समस्या होती है। अगर आप आपके कफ को सही कर लेते हैं तो इस प्रकार से नाक की एलर्जी को भी आप बिल्कुल सही कर सकते हैं। इसके आपको ऐसे बहुत सारे लक्षण दिखेंगे कि छींकें बहुत ज्यादा आएगी, नाक में से आपके पानी निकलता रहेगा, आपके जो नाक के अंदर पतली सी एक झिल्ली होती है जिसके ऊपर जैसे ही किसी प्रकार का संक्रमण होता है आपको छींकें आना शुरू हो जाएगी, वहां पर गुदगुदी सी चलेगी और आपको बार बार छींकें आएगी। के ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, अगर आप चाहे तो उस उपाय को भी आप कर सकते हैं। वो बहुत ही ज्यादा अच्छा उपाय है। उसे करने के बाद बहुत सारे लोगों की छींकें आना बिल्कुल सही भी हुई है। लेकिन आज और अच्छे उपाय लेके आई हूँ जिन्हें करने के बाद भी आपको काफी आराम मिलेगा। छींकें आने के ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं कि आपको किसी चीज से एलर्जी होती है तो आपकी छींकें आती है। किसी किसी को सर्दी जुकाम हमेशा ही बना रहता है, किसी का बचपन में सर्दी जुकाम बिगड़ जाता है, आनुवांशिक भी रहता है किसी को जिसके कारण छींकें आती है, सर्दी जुकाम बना रहता है। पदार्थ से अगर आपको किसी प्रकार की एलर्जी होती है, उसे खाने के बाद भी आपको सर्दी जुकाम हो जाता है या फिर आपको छींकें आने लगती है। इस प्रकार से बहुत सारे ऐसे मसाले भी होते हैं जिनके कारण कई प्रकार की एलर्जी रहती है, जिसके कारण छींकें आना स्वाभाविक होता है। बहुत सारे लोगों को किसी चीज का सूट न होना छींकें लाता है। किसी को धूप में बाहर निकलने से, मौसम चेंज हो जाने से या फिर सुबह उठते ही उनकी नाक बहती है, सर्दी जुकाम रहता है तो उन लोगों को भी इस प्रकार से छींकें ज्यादा आती है। परफ्यूम का प्रयोग करते हैं, डीओ का प्रयोग करते हैं, अगर आपने नहीं किया है किसी और ने किया है उसकी खुशबू से भी आपको ये प्रभावित कर सकता है। डीओ का, परफ्यूम का किसी प्रकार का संक्रमण भी आपको होता है तो वह आपको फिर बाद में तक भी रह सकता है, शायद वो ठीक ना हो, इसके कारण भी आपकी एलर्जी बन जाती है और फिर छींकें आना शुरू हो। सारे उपाय कर चुके हैं, बहुत सारे उपाय करने के बाद भी आपको कोई फायदा नहीं हुआ है तो यहाँ पर मैं आपको 3 होम रेमेडीज ऐसी बता रही हूँ जिसे करने के बाद आपकी छींकें आना बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर बचपन में भी आपका सर्दी जुकाम बहुत बिगड़ चुका होगा तो वो सही होएगा, आनुवांशिक भी होएगा तो सही होएगा, पुराने से पुराना अगर आपको छींकें आना, नाक की किसी प्रकार की एलर्जी है वो सही हो जाएगी। यहाँ पर 3 उपाय बता रही हूँ, इसमें से कोई से भी एक उपाय को आप कंटिन्यू करिए, 10-15 दिन तक कंटिन्यू रखिए, आपको पता चलेगा कि आपका सर्दी जुकाम, आपकी छींकें आना बिल्कुल सही हो गई है। उपाय यह है कि आपको लेना है थोड़ा सा गुड़, इतना सा आपको गुड़ लेना है, उसमें आपको अदरक का रस अच्छे से निचोड़ लेना है और फिर उस गुड़ को अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद उसकी आप गोली बना सकते हैं या फिर ऐसे ही चम्मच भर के भी खा सकते हैं। इसे आप सुबह सुबह भूखे पेट खाइए, आप देखेंगे कि आपकी जो कितनी ही पुरानी छींकें आने की समस्या है वो सही हो जाएगी। अदरक और गुड़ के सेवन से आपको छींकों में काफी आराम मिलेगा, आपको सर्दी जुकाम भी अगर हुआ है तो उसमें भी काफी आराम मिलेगा। यह उपाय करना बहुत आसान है, इसकी गोलियां बना करके भी आप रख सकते हैं, इसे रोज आप इस तरह से खा सकते हैं या फिर आप इसे रोजाना बना करके रोज भी खा सकते हैं। इस तरह से आप करिए, आपको छींकें आने में आराम मिलेगा, सर्दी जुकाम भी सही होएगा। उपाय भी बहुत ही आसान है जो कि हमारी रसोई के अंदर मसाला मिल जाता है। आपको थोड़ा सा लेना है दालचीनी, उसका आपको पाउडर बना लेना है और उसको आपको शहद के साथ में लेना है। इस उपाय को भी अगर आप करते हैं तो आपको सर्दी जुकाम में भी आराम मिलेगा, गले के संक्रमण से भी आराम मिलेगा और आपको छींकें भी अगर आती है तो सही हो जाएगी। तीसरा उपाय ऐसा है जो प्राचीन समय से ही चला आ रहा है। किसी को भी अगर घर में सर्दी जुकाम होता था तो पहले क्या करते थे, थोड़ा सा अजवाइन लेते थे और उसको तवे के ऊपर अच्छे से सेक लेते थे, एक अच्छे से रुमाल के अंदर उसको निकाल करके उसकी पोटली बना करके सूंघते थे, जिससे कितना ही पुराना सर्दी जुकाम होता था वो सही हो जाता था और अगर आपको कितनी छींकें भी आती थी तो वो सही हो जाती। यही उपाय आपको अब भी करना है। अगर आपको बहुत ज्यादा छींकें आती है तो अजवाइन की पोटली बना करके आप सूंघिए, उसे करने से आपको काफी आराम मिलेगा। जो नाक बह रही है वो भी नहीं बहेगी, आपका कितना ही पुराना सर्दी जुकाम भी हो गया है तो वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अजवाइन की पोटली से भी आप छींकों को बिल्कुल सही कर सकते हैं। ये बहुत सिंपल सा उपाय है, इसे कोई भी कर सकता है, यानी कि अगर बच्चों को भी सर्दी जुकाम होता है तो हम अजवाइन की पोटली उसको भी सुंघा सकते हैं। तो ये उपाय बहुत ही आसान है, इन्हें आप करके अपनी छींकों को बिल्कुल सही कर सकते हैं। अगर आपको पुराने से पुराना सर्दी जुकाम रहता है, आपका बचपन में सर्दी जुकाम बिगड़ चुका है तो आपको गर्म पानी का सेवन करना चाहिए, क्योंकि सर्दी जुकाम होना
आम समस्या नहीं होती है, ये और भी बीमारियों को लाती है। जैसे अगर आपका छींके आएगी तो आपको सिर दर्द हो सकता है, कान के पीछे दर्द हो सकता है, पूरी बॉडी में दर्द रह सकता है। इसीलिए सोते समय अगर आप हल्दी वाला दूध लेते हैं तो भी आपकी शारीरिक दर्द मिटेगा, सर्दी जुकाम में भी आराम मिलेगा। गर्म पानी का सेवन करें, अनुलोम विलोम प्राणायाम शुरू कीजिए, जिससे कि नाक की एलर्जी को आप बिल्कुल सही कर सकें। कफ बने ऐसी चीजों से परहेज करिए। अगर आप दही का सेवन नहीं करेंगे, ऐसे मिर्च मसालों का प्रयोग नहीं करेंगे, जंक फूड को नहीं खाएंगे, बादी बनने वाली चीजों को नहीं खाएंगे, या तो ठंडी चीजों का सेवन अगर आप नहीं करेंगे, तो इस तरह से आपको बिल्कुल कफ की शिकायत नहीं होगी, सर्दी जुकाम नहीं होएगा, छींकों को आप बिल्कुल सही कर पाएंगे। तो प्राचीन तरीके से छींकों को बिल्कुल सही किया जा सकता है। ये उपाय ऐसे है जो सब पे सूट होंगे, इससे कोई नुकसान नहीं होएगा। अगर आपको जानकारी पसंद आती है तो सबके साथ शेयर करें। वीडियो अच्छा लगने पर लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। थैंक यू सो मच।